अस्सलामुअलैकुम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज मैं अपने अहबाब को हिचकी रोकने का एक नुस्खा बताऊंगा और साथ एक छोटा सा अमल बताऊंगा जिसके करने से इंशाअल्लाह ताला आपकी हिचकी से आपको आराम मिल जाएगा। नुस्खा शुरू सुनने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हर नई वीडियो से आप इस्तेफादा हासिल कर सकें। मेरे दोस्तों, जिसको भी हिचकी का मसला हो, मर्दों ख़वातीन हो, जिसको भी हिचकी का मसला हो, ये मैदे में हबस की वजह से होता है। बाज़ हमारे अहबाब या ख़वातीन या मर्द कोई ऑपरेशन वगैरह करवा बैठते हैं जिसकी वजह से उन्हें लगातार दवाइयाँ खानी पड़ती हैं। दवाइयाँ गर्म होती हैं जिसकी वजह से मैदे में हबस हो जाती है और उसकी वजह से हिचकी का अर्ज़ लाहक हो जाता है और जो किसी फिर दवाई से ठीक होने का नाम नहीं लेता। तो इसके लिए सबसे पहले बात यह है कि जिसको हिचकी का मसला बने वो सबसे पहले रोटी बंद कर दे। रोटी बंद करके सिर्फ सालन खाए, काली मिर्च के अंदर, सब्जियां काली मिर्च के अंदर उबाल ले और वो सिर्फ चम्मच के साथ सालन खाए और साथ कहवा पिए। 4 चीज़ों का कहवा है। सौंफ है, नंबर 1 सौंफ है, नंबर 2 फूल गुलाब खुश्क हैं, नंबर 3 सफ़ेद ज़ीरा है, नंबर 4 छोटी इलायची है। 4 चीज़ें हैं। आपका इसने चारों चीज़ों को पानी में उबाल के आपने इसका कहवा पी लेना है। कहवा सुबह शाम पीना और साथ उबली हुई सब्जियां खानी हैं। रोटी नहीं खानी जब तक हिचकी से मुकम्मल आपको आराम ना आ जाए। और इसके बाद आपने एक अमल करना है। ये मेरे पास है, ये हुक्का है, ये हुक्का है मेरे पास। ये हुक्का देख रहे हैं, ये हुक्का है मेरे पास, ये हुक्का मेरे पास, ये हुक्का मेरे पास। और ये इसके साथ हल्दी है, साबित हल्दी है। ये आपने इसके टुकड़े कर लेने हैं। टुकड़े करके आपने इसके अंदर इसके अंदर हुक्के के अंदर रख लेने, इसके अंदर रख लेने, इसके अंदर टुकड़े आपने करके रख लेने हैं और कोयलों को गर्म कर लेना है। कोयलों को आपने गर्म कर लेना है और आपने लेट के इसके कश लगाने हैं कम से कम आधा घंटा। लेट के आधे घंटे के अंदर इंशाअल्लाह ताला आपकी हिचकी मुकम्मल आराम आ जाएगी और आपको इस तकलीफ़ से निजात मिल जाएगी। फिर दोबारा कभी मसला हो तो फिर आपने इसी तरह ही अमल कर लेना है। दोस्तों, मेरा मकसद आपको हुक्के पर लगाना नहीं है। मेरा मकसद इस तकलीफ़ से निजात दिलाना है। तकलीफ़ जो हिचकी की तकलीफ़ है, इंतहाई सख्त तकलीफ़ है। जिसको होती है उससे पूछे कि कितनी सख्त तकलीफ़ है। तो मेरे पास एक मरीज़ा आई थी, उसको 6 महीने से हिचकी थी। अल्लाह के फजल करम से उसको दवाई दी और ये साथ हुक्के वाला अमल बताया, ये अमल बताया। इंशाअल्लाह ताला इसके करने से वो मुकम्मल शफा याब हो गई। हमारा मकसद दोस्तों भाइयों सच फैलाना है, इंसानियत की खिदमत है। इस चैनल से आपको झूठ नहीं मिलेगा, फेक चीज़ आपको नहीं मिलेगी। इंशाअल्लाह ताला जो भी चीज़ बताऊँगा तजर्बे वाली चीज़ बताऊँगा। तजर्बे वाले वो चीज़, उसका तजर्बा हुआ होगा, वो चीज़ आपको पेश करूँगा। तो अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, आफ़ियत दे। इन चीज़ों पे अमल करें, गौर से नुस्खों को सुनें और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको सेहत देगा, आफ़ियत देगा। अल्लाह हाफ़िज़।